इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए हमको चाहिए एक ठो बजर, एक ठो रिले जो कि 6 वोल्ट का है, एक ठो IC 555 का, कुछ LED जो कि रेड कलर का है, एक ठो कैपेसिटर जो कि 25 वोल्ट टू 20 माइक्रोफैराड का है, एक लेजर जो कि ऑर्डिनरी लेजर भी ले सकते हैं आप, कोई खिलौना से निकाल सकते हैं, एक ठो ट्रांजिस्टर BC547, एक ठो मेन चीज जो कि LDR जो हमारा सेंसर बनेगा, कुछ रजिस्टर जो कि 10K का है, एक ठो डायोड, एक PCB बोर्ड जिसमें हम सारा चीज फिटिंग करेंगे और कुछ कनेक्शन करने के लिए वायर। अब रिले कॉइल के एक्रॉस में लगाते हैं एक डायोड। अब हम लेंगे ट्रांजिस्टर और जैसे कि सर्किट में है ट्रांजिस्टर का लेफ्ट साइड हम लगाएंगे नेगेटिव में, मतलब डायोड का नेगेटिव में। तो बिठा देते हैं। ये बैठ गया। अभी इसको हम पीछे से सोल्डिंग कर देते हैं। अब मैं लेता हूँ एक ठो रजिस्टर जो कि 10 किलो ओम्स का है और इसको लगाऊंगा ट्रांजिस्टर के मिडिल पॉइंट से डायोड का पॉजिटिव पॉइंट। अभी लग गया, इसको सोल्डिंग करते हैं। अब हम लगाते हैं 555 IC को एंड इसको सोल्डिंग कर देते हैं। अब हम इसका 2 नंबर एंड 6 नंबर को शॉर्ट कर देते हैं। पॉइंट नंबर 2 एंड 6 शॉर्ट करने के बाद अभी हम 4 नंबर एंड 8 नंबर को पीछे से शॉर्ट कर देंगे। इसको यहाँ पर शॉर्ट कर देते हैं। अभी मैं पॉइंट नंबर 8 एंड पॉइंट नंबर 6 के बीच में लगाता हूँ एक रजिस्टर को जो कि 56 किलो ओम्स का है। ये माउंट हो गया। अब इसको करते हैं। अब ये रेडी है। अब ये सोल्डिंग हो गया। अभी हम एक कैपेसिटर लेते हैं जो कि 25 वोल्ट टू 20 माइक्रोफैराड का है। ये 1 और 2 नंबर पॉइंट में इसको प्लेस करते हैं। 1 नंबर पॉइंट में रहेगा नेगेटिव एंड 2 नंबर पॉइंट में इसका पॉजिटिव। कैपेसिटर का ये वाला साइड जो है ये है नेगेटिव साइड, तो इसको प्लेस करते हैं। ये हो गया है प्लेस। अब इसको करते हैं सोल्डिंग। अभी हम सर्किट को एक प्रोजेक्ट में यूज किए हुए हैं। ये है उसका सर्किट। इसमें हम लगा दिए हैं उसका LDR सेंसर, इस तरफ लगा दिए हैं लेजर और 4 आईना चारों बाउंड्री में फिट कर लिए हैं। इसका मतलब यह है लेजर यहाँ से यहाँ गिरेगा, फिर उस आईना में जाएगा, फिर 3rd आईना में होके 4th आईना में आके LDR में गिरेगा और LDR ऑन हो जाएगा। ये पूरा कंप्लीट हो गया है प्रोजेक्ट। ये बहुत ही बेस्ट प्रोजेक्ट है, एंट्री नहीं कर सकते हैं। ये अगर हम जंगल में लगा देंगे तो हमारा फसल में तो हमारा फसल को जो अटैक करता है, हाथी जंगल से आता है ना, आ नहीं पाएगा। आएगा तो बजर बजने लगेगा।